And why we are doing this class is because very soon his 125th appearance day is coming. Yes. And that is the day after Janmashtami. It is the day after Janmashtami. So Janmashtami is on 30th of August, right? So 31st August. Ma'am, it is a coincidence. No, his date of birth, he is actually born after Janmashtami. I'll tell you, I'll explain you. It's not a coincidence. Mataji, yes, yes. Mataji, I want to ask. Yes, go ahead. I want to say that. मैंने YouTube पे एक वीडियो देखा था, प्रभु जी ने बताया था कि हमें ना स्वरूप बाजी एक गिफ्ट जैसे मिले हैं, क्योंकि वो कृष्णा की जब कृष्णा का जन्म हुआ था तो उसके बाद इनका वो इनका नंद उत्सव हुआ था. यस, तो ये स्वरूप बाजी ने कृष्णा ने हमें स्वरूप बाजी गिफ्ट दिए हैं. Yes, that's right. Hari Bol. Thank you so much, Bhavya Mataji. So we'll see all of that. Okay. Now I will take you back to the time when India was being ruled by Britishers. So this was time when before 1947. So it was somewhere around 1896. And you know, Britishers were ruling India, and they literally took away our culture because they brought their own Western culture. And because of that, everywhere there was a lot of chaos. They looted our country. They took all the jewel of our country. But during that time, something special happened. So on 1st of September, 1896, Srila Prabhupada was born. So there are two calendars. There's English calendar and there's India calendar, as in the India Hindu calendar or India calendar. The English calendar takes the time from the... Interrupting, but my nani was also born on September 1 and her name is also Krishna. Yes, Hari Bol. Yes, thank you so much. So there are two calendars. One is English calendar, one is Hindi calendar. The English calendar is based on the movement of the sun. Okay, so therefore in an English calendar, in 1 year we have 365 days and 12 months. You all know that. The second calendar is, which is by the Indian calendar, which is based on the movement of the moon. So, कैसे पूर्णमासी आती है और अमावस्या आती है उसके मूवमेंट पर एक इंडिया कैलेंडर है. सो लेट मी आस्क यू वन थिंग, क्या हर साल जन्माष्टमी, होली, दिवाली सेम डेट पर आती है कि अलग अलग डेट पर आती है? मैम डिफरेंट डेट्स. हाँ, डज इट माताजी? डिफरेंट डेट्स पर आती है. वो डिफरेंट डेट्स पर इसलिए आती है क्योंकि वो इंडिया कैलेंडर को फॉलो करती है. राइट, हरी बोल. सो श्रीला प्रभुपाद का बर्थ हुआ 1st September 1896. अब ये जो दिन था ये नंद उत्सव वाला दिन था. दैट मींस जन्माष्टमी का बिल्कुल नेक्स्ट डे. सो जन्माष्टमी वाले दिन व्हेन कृष्णा वाज बोर्न, द नेक्स्ट डे व्हाट डिड नंद महाराज डू? नंद महाराज गेव अ लॉट ऑफ चैरिटी टू एवरीबडी इन द विलेज, टू ऑल द ब्राह्मण्स. ही डोनेटेड अ लॉट ऑफ काउज, अ लॉट ऑफ गोल्ड. एंड दैट इज द डे, the same day when Srila Prabhupada was born in 1896. So remember, he was born in a time when India was not independent. Britishers were ruling. So you can understand, right? So where was he born? He was born in Calcutta. Kolkata is in West Bengal. Do you know where is West Bengal in India's map? You can see, right? So he was born in Calcutta in West Bengal. And his father's name was Godmohan Day and his mother name was Rajani Day. So there will be a small quiz at the end. So if you want, you can quickly make a note of these important information, right? So 1st September 1876, and his father's name was Godmohan Day and his mother's name was Rajani Day. Now his name, when he was born, his name was kept as Abhay Charan. So his father kept his name as Abhay Charan. And why did he kept his name as Abhay Charan? Abhay Charan means one who is fearless. Abhay ka matlab hota hai fearless. और चरण, वो फियरलेस क्यों है? बिकॉज ही इज टेकन द शेल्टर ऑफ लॉर्ड कृष्णास लोटस फीट. सो वो बच्चा, वो इंसान जिसने भगवान के चरण कमलों में आश्रय लिया है, वो अभय है. अभय यानी ही इज फियरलेस. उसको किसी चीज का डरने की जरूरत नहीं, बिकॉज ही इज टेकन द शेल्टर ऑफ द लॉर्ड. सो जैसे अभी हमने आप सुना कि आप सब लोग की परदादा के नाम किससे थे? भगवान के नाम के ऊपर थे. वैसे ही श्रीला प्रभुपाद का नाम भी भगवान के नाम पर था. उनका नाम था अभय चरण. And he's in a cute baby, right? और उनके बहुत सारे और भी नाम थे, क्योंकि वो इतने प्यारे थे तो उनको नंदू लाल भी बुलाया जाता था, नंदू भी बुलाया जाता था.
और जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो एक ना ज्योतिष आता है राइट, और हम उस सब बच्चों की जन्म कुंडली बनाते हैं, आज भी बनाते हैं, आप लोगों की भी होगी, यू कैन आस्क योर मदर। सो हर बच्चे की एक जन्म कुंडली बनती है जिसमें उसमें ये एक प्रिडिक्ट किया जाता है कि बच्चा आगे जाकर क्या करेगा, कितना पढ़ेगा, व्हाट विल ही डू, व्हाट विल ही नॉट डू। सो इसमें इट वाज प्रिडिक्टेड व्हेन एन एस्ट्रोलॉजर केम एंड मेड द एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट ऑफ शीला प्रभुपाद, ही प्रिडिक्टेड थ्री इंपॉर्टेंट थिंग्स एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स। ही सेड दैट दिस लिटिल बॉय अभय, व्हेन ही विल रीच द एज ऑफ 70, he will go across the world, yani wo saat samudar paar kar kar he will go to the western country, but western country wo kya karne jayenge, he will go to the western country and he will spread the knowledge of krishna consciousness, wo wahan jayenge aur wahan par bhagwan ke divya namo ka prachar karenge, he will spread bhagavad gita bhagavatam and he will make other people who are western people devotees of the lord. So two prediction, one at the age of 70 he will go around the world, second he will preach the name of the god, and third prediction that was done was that he will make 108 temples. So 70 years ki umar mein wo 108 mandir pure world mein open karenge. So this was predicted even when Srila Prabhupada was born, when Abhay Charan was born. Isn't that amazing? Wasn't he a special person, right? And then when Abhay Charan was little, he was a little boy, what they used to do is, because he used to be his favorite child of both his parents, so he was called Nandulal, Nandu, Moti, Kocha, and because his favorite food was kachori, so he used to be called Kachori Mukh also, right? So isn't it nice that little Abhay Charan, his favorite food was kachori and his nani used to call him kachori mukh because kachori itni pasand thi. He used to say, you are kachori mukh. Now, how was Srila Prabhupada as a child? So when Srila Prabhupada was at a child, his house was, because his parents was a Vaishnava, so his house was full of all the devotional service. Aur subhe jab wo utte the, to wo utte the घंटी की आवाज से, तो उनके फादर जो है गौर मोहन डे, दो वो एक ही वाज अ क्लॉथ मर्चेंट, यानी कि उनका एक बिजनेस था अपना, होलसेल की मार्केट थी क्लॉथ बेचने की, पर उनका ज्यादा टाइम जाता था भगवान की पूजा करने में, भगवान को प्रसादम ऑफर करने में और भागवतम पढ़ने में और कृष्णा बुक पढ़ने में, जैसे हम सब लोग भागवतम पढ़ते हैं हर संडे को, तो वैसे ही एवरी डे ही यूज्ड टू रीड भागवतम एंड ही यूज्ड टू डू प्रेयर्स और आरती, सुबह आरती करते थे और शाम को आरती करते थे, और सुबह सुबह जब वो बिल्कुल सुबह सुबह की आरती करते थे तो अभय चरण जो है, शिला प्रभुपाद जो है, वो अपने पापा की घंटी की आवाज से उठ जाते थे। डू यू वॉन्ट टू सी, आप देखना चाहते हो कि कैसे उठते थे? सो वी विल वॉच अ स्मॉल वीडियो, ओके?
Abhay, come on. Abhay, listen to me. Come on. Okay, just you wait. Mm-hmm. Abhay. Harry Bowl. So did you all see how Abhay, did you observe what kind of clothes was he wearing? उन्होंने क्या पहना हुआ था, किसी ने ऑब्जर्व करा? अभय चरण, यस अदिति, डिड यू ऑब्जर्व व्हाट वाज ही वेयरिंग? मैम कुर्ता पजामा. यस ही वाज वेयरिंग अ धोती कुर्ता. यस यस. एंड व्हाट एल्स डिड यू ऑब्जर्व रशिता? व्हाट वाज हिज फादर डूइंग? गौर मोहन डे क्या कर रहे थे? यस आकाश, डू यू वांट टू टेल व्हाट वाज हिज फादर डूइंग? गौर मोहन डे क्या कर रहे थे? Yes. और वो भोगा भी ऑफर कर रहे थे. आपने देखा उन्हें, वो भगवान को भोगा भी ऑफर कर रहे थे, राइट? यस. ऐसे श्रील प्रभुपाद का दिन होता था. यू सॉ ही वाज वेरी स्मॉल एंड हिज मदर यूज्ड टू से अभी यू गो टू स्लीप, इट्स टू अर्ली फॉर यू टू वेक अप. बट ही यूज्ड टू वेक अप. वो जैसे ही अपने फादर की घंटी की आवाज सुनते थे क्या करे तो वो उठ जाते थे. यू नो बहुत नॉटी थी व्हेन ही वाज चाइल्ड. ही वाज वेरी नॉटी. सो लेट्स वॉच मोर. डू यू वांट टू वॉच मोर? Yes, Mataji. Okay, perfect. Now let's watch more. What happens after that? अब एक बार की बात है, जब शीला प्रभुपाद यानी अभय, when he was only 1.5 years old, तब उनको एक बीमारी हो गई, टाइफॉइड. टाइफॉइड इज वेरी कॉमन nowadays, right? But उस समय ये जो बीमारी है टाइफॉइड, it was not common, क्योंकि all these diseases वो came from outside India. India में पहले किसी को ऐसी बीमारी नहीं होती थी, क्योंकि India में meat eating was not common. कोई भी मीट नहीं खाता था. सो जैसे जैसे वी ब्रिटिशर्स केम इन एंड दे स्टार्टेड ईटिंग मीट एंड दे स्टार्टेड यू नो डिस्ट्रीब्यूटिंग द वेस्टर्न कल्चर, उसी तरह बहुत सारे बीमारियां इंडिया में आने लगी, क्योंकि लॉट ऑफ दीज डिजीज आर कॉज बिकॉज ऑफ मीट ईटिंग. सो जब वो 1.5 years से उनको टाइफाइड हो गया. अब टाइफाइड की कोई मेडिसिन नहीं मिल रही थी, तो डॉक्टर ने फाइनली बोला कि आप इसको अभय को चिकन सूप पिलाना पड़ेगा, क्योंकि चिकन सूप से इट विल बी क्योर. तो क्योंकि अभय चरण फादर गॉड मोहंडी, ही वाज अ प्योर वैष्णवा, ही डिड नॉट वांटेड हिज सन टू ड्रिंक और ईट चिकन सूप. क्योंकि क्योंकि एक वैष्णवा क्या होते हैं, परा दुख दुखी होते हैं, वो हर किसी जीव को इक्वली देखते हैं. तो वो ये नहीं देखना चाहते थे कि किसी जीव को काट कर खाया जाए. पर इतना इंसिस्ट, डॉक्टर के इतना इंसिस्ट करने के बाद उनकी मदर ने उनको बोला, जो अभय चरण की मदर है रजनी डे, उन्होंने उनको बोला कि नहीं, अब आखिरी ऑप्शन यही है कि अभय को चिकन सूप पीना ही पड़ेगा. लेकिन उनके फादर ने बोला नहीं, पर फिर भी मजबूर होकर वो मान गए कि ठीक है, और वो रेस्टलेस घूमते रहे. लेकिन उसके बाद क्या हुआ, बिकॉज अभय चरण श्रीला प्रभुपाद इज अ प्योर डिवोटी ऑफ द लॉर्ड, व्हाट हैपेंड? डू यू वांट टू नो व्हाट हैपेंड व्हेन ही वाज फोर्स्ड टू ईट और ड्रिंक चिकन सूप? देखना चाहोगे या वीडियो देखना चाहोगे? जस्ट गिव मी अ थम्स अप, राइट? ओके, हरि बोल. हरि बोल आकाश, हरि बोल अदिति. ओके, हरि बोल पुण्य. लेट्स वॉच दिस वीडियो, लेट्स सी व्हाट हैपेंस. इट्स वेरी नाइस, और इसको बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है? खोलो अभय, खोलो, चलो इसको खोलो ना. अभय देखो, देखो मैं क्या लेके आऊं, देखो काकी माइंड की तरफ आप करना. देखो अभय, मुखलो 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 मुखलो. देखो दवा लेके आओ तुम्हारे लिए. अभय हाथ नहीं मारते, बहुत दिन का हाथ जोर से पकड़ना. हाँ अभय, अभय देखो मुखलो. अगर अभय सुनो बाबा, देखो अगर तुम पियोगे नहीं तो ठीक कैसे होगे? हाँ जरा सा पी लो, सिर्फ एक चम्मच, एक चम्मच. मुंह खोलो, मुंह. अगर पियोगे नहीं तो ठीक कैसे होगे? अबे थोड़ा सा ले लो. हाँ हाँ, ये गुड गुड गुड. गिरा दिया ना तुमने? बस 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 करो ये सब, हटाओ ये सब, हट जाओ और जबरदस्ती मत करो इसके साथ. क्या कर रहे हो? अरे बाबा, ये क्या हो रहा है? ईश्वरः
परमः कृष्णः सच्चिदानन्द विग्रह अनादिर् आदिर् गोविन्दः सर्वकारण कारणम् लक्षावृतेषु सुरभिरभिपालयन्तम् लक्ष्मीसहस्रशतसम्भ्रमसेव्यमानम् गोविन्दमादिपुरुषम् तमहं भजामि वेणुं वनन्तम् अरविन्ददलायताक्षम् बर्हावतं समसिताम्बुदसुन्दराङ्गम् कन्दर्पकोटिकमनीयविशेषशोभम् गोविन्दम् आदिपुरुषम् तमहं भजामि चिदानन्दं ज्योतिः परमपि तदस्वाद्यम् अपि च स यत्र क्षीरभिसवति सुरभिभ्यश्च सुमहान् निमेषाधात्यो वा व्रजति न हि यत्रापि समयः भज श्वेतद्वीपं तमहम् इह गोलोकम् इति यम् बोस बाबू हाँ अभी ठीक हो जाएगा ना बता नहीं सकते हालत तो बहुत खराब है उसकी इस अवस्था में कोई ठीक नहीं होता ट्रस्ट दैट कृष्णा कैन सॉल्व ऑल आवर प्रॉब्लम राइट
सो व्हाट डिड यू ऑब्जर्व, रेज योर हैंड, आपको क्या पता चला इस वीडियो में? सो आफ्टर जब शिला प्रभुपाद को जब उन्होंने जब उनके फादर ने ओके लेट मी आस्क यू, सो उन्होंने उनके फादर ने क्या करा, व्हाट डिड ही डू? वो जो उन्होंने एक लीफ प्लक करी वो किसकी लीफ थी आपको पता है? विदित प्रभु जी, यू वांट टू आंसर, वो किसकी लीफ थी? तुलसी लीफ. यस, तुलसी लीफ थी. हरि बोल. एंड नंदिनी माता जी, यू वांट टू आंसर, व्हाट डिड ही डू विद द तुलसी लीफ? What did his father do? Ma'am, he put that tulsi leaf on his head. Haan, on the, yes, that's right, Hari Bol. On the forehead. To cure him. To cure him, yes. So he first offered the tulsi leaf to Radharani and Krishna, the lotus feet of Radharani and Krishna. And then, uske baad unhone wo tulsi leaf hai, Abhi Charan ke forehead pe rakhi. And you won't believe, within few hours, unka fever utar gaya and within few days, he was cured. जबकि डॉक्टर ने क्या बोला था? पुण्या, यू वांट टू से समथिंग बेटा? डॉक्टर ने क्या बोला था? माताजी, डॉक्टर ने बोला था कि चिकन सूप पियो, उससे सही ठीक हो सकते हैं. यस, यस. तो उन्होंने वो मुंह ही खोले थे और जब उन्होंने जबरदस्ती पियाने की कोशिश की तो उनके मुंह में चया भी गया था और उन्होंने थूक दिया था, वॉमिट कर दी थी. हाँ, यस यस, हरी बोल. यस, और डॉक्टर ने बाद में भी बोला कि जिस पोजीशन में अभी इस समय है उसमें बहुत ही कम लोग बचते हैं. बट देन व्हाट हैपेंड, कृष्णा सेव्ड हिम, राइट? सो डू यू वांट टू नो आगे क्या हुआ? यस पुनी बेटा. ओके, सो डू यू वांट टू नो आगे क्या हुआ? हरी बोल. ओके, now what happens was Abhi was cured after that. Uske baad Abhi bilkul theek ho gaye. Now when Abhi grew few more years old, jab wo 2-3 years ke hue, to unka favorite past time kya tha ki wo log aas paas apne relatives ke ghar jate the. Hum log relatives ke ghar jate hain to hum log kya karte hain? Hare Krishna. Sorry, I think my internet connection just dropped off. You are able to hear me? Everybody is able to hear me? Vidit Prabhuji, you are able to hear me? Yes, Mataji, your voice is clear. अच्छा, बीच में इंटरनेट कनेक्शन वो डिसकनेक्ट हो गया. ओके, थैंक यू सो मच. थैंक यू पुण्या, थैंक यू भव्या, थैंक यू अनन्या. ओके, लेट मी स्टार्ट शेयरिंग अगेन. सो जैसे आजकल हम कैसे टाइम स्पेंड करते हैं, जब हमारे को कहीं जाना होता है, व्हेन वी गो आउट टू आवर रिलेटिव्स हाउस, वी गो देयर, वी प्ले गेम्स, वी ईट, यू नो दैट इज हाउ वी स्पेंड आवर डे, राइट? बट उस समय पर हाउ पीपल यूज्ड टू स्पेंड देयर टाइम वॉज, दे यूज्ड टू गो टू देयर रिलेटिव्स हाउस एंड दे यूज्ड टू हियर अबाउट रामायण और महाभारत और श्रीमद भागवतम. ओके, सो दिस इज हाउ दे यूज्ड टू स्पेंड द टाइम. सो सिमिलरली अभी ऑल्सो यूज्ड टू गो टू हिज मामाज हाउस एंड देन ही यूज्ड टू हियर फ्रॉम हिज मामाज हाउस, ही यूज्ड टू हियर रामायण एंड महाभारत. एंड सिर्फ इतना ही नहीं, जब वो वापस घर आते थे तो सब लोग घर में महाभारत और रामायण इसको डिस्कस करते थे, पास्ट टाइम्स को डिस्कस करते थे, कृष्णा के पास टाइम्स को डिस्कस करते थे, राइट? और इसके बाद जो उनके फादर थे वो चाहते थे कि जो अभय है वो राधा रानी के बहुत बड़े भक्त बने. जैसे आजकल के पेरेंट्स क्या चाहते हैं, वी वांट कि आवर चिल्ड्रन शुड बी बिकम एन इंजीनियर, एक डॉक्टर बने, या लॉयर बने, बिजनेसमैन बने, यू नो, बहुत सारा पैसा कमाए, बहुत रिच हो, बहुत फेमस हो. बट गौर मोहनडे जो अभय चरण के फादर थे वो चाहते थे कि अभय जो हो वो भगवान के भक्त बने, बहुत शुद्ध भक्त बने, एंड नॉट जस्ट अ डिवोटी, अ प्योर डिवोटी ऑफ राधा रानी. और इसीलिए उन्होंने एट द एज ऑफ 4 years अभय के लिए एक मृदंगा की ट्यूशन भी लगाई. तो उनके घर में एक ट्यूटर आता था, जब अभय चरण 4 years के थे तो उनको घर में ही मृदंगा सिखाते थे. और वो अपने घर में बहुत सारे साधु उसको भी इन्वाइट करते थे और उनको खाना खिलाते थे और उन सबको बोलते थे कि प्लीज अभी को ब्लेस करो, उसको आशीर्वाद दो कि वो बहुत बड़ा भगवान का भक्त बने. और तो ये तो उनके फादर चाहते थे, पर उनकी मदर चाहती थी कि वो एक लॉयर बने. तो ऐसा क्या होता था कि वो दोनों, देयर इज टू बी अ वेरी स्वीट फाइट इन बिटवीन बोथ ऑफ देम कि अभय चरण क्या बनेगा. डू यू वॉन्ट टू सी, डू यू वॉन्ट टू सी दिस वीडियो कि हाउ द पेरेंट्स वॉन्टेड Abhay Charan to become a pure devotee or a lawyer. Okay. And also before that, I also want to tell you that
Abhay Charan, like all child, he was very naughty. When he was 4-5 years old, he was so naughty कि वो स्कूल ही नहीं जाना चाहते थे. तो स्कूल के नाम पर वो हमेशा छुप जाते थे. So every time his mother used to get him ready for school, he used to hide. So in his big house, he used to hide anywhere. और उनकी mother रजनी डे और उनका एक servant है, वो ढूंढते रहते थे कि कहाँ चले गए, कहाँ चले गए. In fact, so much so कि उनकी mother थी रजनी डे ने एक रिक्शे वाले को बांध कर रखा था. सिर्फ एक रिक्शे वाला वो अभी को लेकर जाता था और स्कूल छोड़कर आता था और शाम को लेकर दोपहर को लेकर आता था. वो बाकी बच्चों के साथ भी नहीं जाता था. अभी यूज टू गो अलोन और इट वाज द ड्यूटी ऑफ दिस रिक्शे वाला कि उसको लेकर जाए अभी चरण को स्कूल और दोपहर को लेकर आए. सो वील सी हाउ अभी चरण यूज सो नॉटी एंड यूज टू हाइड व्हेन द टाइम इज टू कम टू गो टू स्कूल. Mataji, voice is not coming. Mataji, voice not coming. Hare Krishna, sorry. Thank you, beta. आवाज नहीं आ रही. तो Mataji, आवाज नहीं आ रही. अच्छा, sorry. Let me share. क्या आने का वक्त हो गया है अबे? मैं कहाँ ढूँढूँगी तुम्हें? Is it coming now? Oh, Baba. Yes. हाँ. Thank you. अबे, पकड़े गए ना? हाँ. अबे. गौरांगो, तुम भी कहाँ ढूंढते रहते हो तुम उसे? आजी मैं सब कोने में ढूंढा. कहाँ चला गया वो? ये रोज रोज का. माँ देखो दादा वहाँ छुपा है. अबे कब से ढूंढ रही हूँ मैं तुम्हें? बड़े नटखट हो गए हो तुम. हर रोज मुझे सताते हो. चलो अब पाठशाला का वक्त हो गया. चलो रोज रोज करने की करे. नमस्ते माता जी. नमस्ते. गौरंगो अरे बच्चों आप पढ़ोगे लिखोगे नहीं तो क्या करोगे? हमारे जैसा बन जाओगे. चलो अरे तनिक चलो ना. चलो चलो. ओगो, ये अभय के बारे में मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है. सुन रहे हैं आप? क्यों, क्या हुआ? होना क्या है वही. आप तो चले जाते हैं, हर दिन मुझे परेशान होना पड़ता है. पता नहीं पाठशाला जाने से इतना क्यों घबराता है. क्यों, क्या किया उसने? अब देखिए ना, आज ही मैं उसे पाठशाला जाने के बारे में समझा रही थी. मैं बोल रही थी, मुड़ के देखा तो गायब. कहाँ चला गया था? हमें क्या बताऊं, मैं और गौरंगा उसे ढूंढते ढूंढते परेशान हो गए. अच्छा हुआ भावतरणी ने बता दिया कि दादा वहां छुपे हुए हैं. ढूंढने पे दीवान के नीचे मिला और वहां बैठे हंस रहा था. अच्छा. आप भी हंस रहे हैं. भैया जी बता रहे थे कि रास्ते भर परेशान करता रहा उन्हें. कभी सर में दर्द तो कभी पेट में दर्द तो कभी पाँव में दर्द. आप ही उसे कुछ समझाइए ना. रजनी, अगर उसका मन नहीं करता तो जाने दो. किसी को जबरदस्ती खूंटे से बांधना अच्छा नहीं है. ये आप क्या कह रहे हैं? मैं तो चाहती हूँ अभय खूब पढ़ाई करे, कॉलेज जाए, फिर भगवान चाहे तो लंदन जाके बहुत बड़ा लॉयर बने. लेकिन मुझे तो लग रहा है आप उसके बारे में कुछ नहीं सोच रहे. मैं उसके बारे में क्या सोच रहा हूँ रजनी, तुम नहीं जानती. हाँ हाँ, मैं सब जानती हूँ, सब जानती हूँ. मैं वेद का पंडित बनाऊंगा, मृदंग सिखाऊंगा, कीर्तन कराऊंगा. देखिए ये सब बहुत अच्छा है, लेकिन इससे पेट तो नहीं भरता ना. कल गृहस्थ बनेगा तो क्या करेगा, कैसे चलाएगा वो? मैंने तो सोच लिया है, मैं अभय को लॉयर ही बनाऊंगी. बस लॉयर. लॉयर बनेगा तो लॉ पढ़ेगा, कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाएगा, झूठ को सच, सच को झूठ साबित करने में उसकी सारी जिंदगी निकल जाएगी. लेकिन मैं जो अभय को बनाना चाहता हूं रजनी, उसमें कोई भय नहीं है,
सत्य ही सत्य है। मैं उसे यहां का नहीं वहां का कानून पढ़ाना चाहता हूं, जो यहां भी काम आता है और वहां भी। जिस हरी बोल। सो वी सॉ दैट व्हाट डिड गौर मोहन डे वांट अभय टू बिकम? Who wants to sell? Yes, Bhavya Mataji, Gaur Mohan Day, kya chahte the Abhay? Gaur Mohan Day wants to let Abhay Charan become a devotee of, great devotee of Radha Rani. Yes, great devotee. Yes, that's right. Vidit Prabhuji, can you please open the door? Yes, what else? And what did his mother want him to become? Somebody else. Unki mother kya chahti thi unko banne ke liye? Akash, aapko bataye unki mother Rajni Day kya chahti thi wo banne? वो चाहती थी कि अभी एक बहुत बड़ा लॉयर बने, पर उनके फादर ने उनको बोला कि लॉयर सबसे इम्पोर्टेंट है टू बिकम अ डिवोटी, क्योंकि इवेंचुअली कृष्णा इज द वन हु टेक्स केयर वैष्णव। यस, क्योंकि कृष्णा इज द वन हु टेक्स केयर ऑफ अस, राइट। तो कहते थे कि यहाँ का लॉ नहीं, हम उनको वहां का लॉ सिखाएंगे, जो जहाँ वहां का लॉ सिखाएंगे, जो लॉ हमेशा एप्लीकेबल होता है ना। यस माता जी। हरी बोल। ओके, लेट्स सी और क्या होता है उनके लाइफ में। सो वो उनकी सिस्टर, उनकी एक सिस्टर जो छोटी सी सिस्टर थी ना, जिन्होंने बताया था उनकी मदर को कि मामा दादा वहां छुपा हुआ है, वो उसका नाम था भवतारिणी। तो वो दोनों ही भगवान के बहुत बड़े डिवोटी थे। तो उनके सोसाइटी में एक बहुत बड़ा मंदिर था, म्यूलिक का मंदिर था राधा कृष्ण का। तो वहां पर वो रोज सुबह जाते थे, आरती अटेंड करते थे, रोज शाम को जाते थे और आरती अटेंड करते थे। और उसके बाद और जो अभय हैं, यानी कि शिला प्रभुपाद हैं, और उनकी सिस्टर है, वो दोनों भगवान के ऊपर इतना निर्भर थे कि उनकी जब भी उनको कोई प्रॉब्लम आती थी ना, वो सिर्फ भगवान को याद करते थे। वेरी इनोसेंटली जब भी कुछ प्रॉब्लम आती थी, यूज्ड टू से हे राधा एंड कृष्णा प्लीज हेल्प अस। कभी कोई चीज गुम हो जाती, कोई चीज मिल नहीं रही, कोई टॉय नहीं मिल रहा। इनफैक्ट जब भवतारिणी और अभय चरण पतंग उड़ाने भी जाते थे और अभय से पतंग नहीं उड़ रही थी, तो बोलते थे हे राधा कृष्णा प्लीज हमारी पतंग को उड़ा दो। तो वेरी स्वीटली ही इज टू ऑलवेज रिमेम्बर राधा कृष्णा। तो इससे हमें क्या सीखने को मिलता है कि हमें भी ऐसा ही करना चाहिए कि हम जब भी कोई भी प्रॉब्लम है, छोटी से छोटी प्रॉब्लम, इरेजर नहीं मिल रहा, पेंसिल नहीं मिल रही, हमेशा भगवान को याद करना चाहिए, हे कृष्णा हे राधा रानी एंड कृष्णा प्लीज हेल्प अस, राइट। सो दिस इज हाउ, जैसे कि सखी चंद्रिका माता जी ने बोला कि ऑलवेज रिमेम्बर कृष्णा एंड नेवर फॉरगेट कृष्णा, हम कैसे करें? तो ऐसे हम ऑलवेज रिमेम्बर कृष्णा और नेवर फॉरगेट कृष्णा कर सकते हैं, राइट। नाउ जब शिला प्रभुपाद 5 years के थे, तो उन्होंने एक जिद करी, बहुत ही अनोखी जिद करी। Do you want to hear उन्होंने क्या जिद करी? जो वो 5 साल के थे, वो क्या करना चाहते थे? उनको PS5 चाहिए होगा, है ना? या उनको कोई वीडियो गेम चाहिए होगा, या एक अपना मोबाइल फोन चाहिए होगा, अपना टैबलेट चाहिए होगा, है ना? ऐसी कोई जिद करी होगी ना शिल प्रभुपाद ने? नहीं, उन्होंने बहुत ही अमेजिंग जिद करी थी जब वो 5 साल के थे। तो हम उसको देखेंगे, we'll see कि उन्होंने क्या जिद करी थी। इट वॉज वेरी नाइस। चलो चलेंगे घर चलेंगे। भगवान जगन्नाथ ही श्री कृष्ण है और श्री कृष्ण ही भगवान जगन्नाथ। अरे अरे क्या हुआ? क्या अरे अरे क्या हुआ? अरे अरे क्या हुआ? नहीं नहीं इसमें नहीं चढ़ना। बेटा मेरा तो इतना भारी है कि तुमसे हिलेगा भी नहीं। इसको खींचने के लिए बहुत सारे लोगों की जरूरत होती है। अब है ये भगवान जी का रथ है, ये यही रहता है। चलो अम्मा सुना पापा घर चलेंगे, चलो अब है घर चलो। सो उनको क्या चाहिए था? उनको रथ चाहिए था। उन्होंने मंदिर में एक रथ देखा तो उनको रथ चाहिए था। तो उसके बाद उनकी मम्मा ने बोला नो नो ये रथ नहीं मिल सकता, ये तो भगवान का रथ है। पर उनके फादर ने क्या करा आपको पता है? सो लेट्स हियर। मैं अपने हाथों से तुम्हें ऐसा रथ बना के दूंगा। ऐसे लगाते ऐसे अब ये या हो गया तुम लोगों का रथ तैयार।
तैयार हो क्या? जल्दी आओ। हाँ आ रही हूँ, अभी आ रही हूँ। माँ भी आ गई। ओहो भरतानी भी है, कभी आई तुम्हारा देखने। लाओ लाओ, कितना अच्छा बात है। अबे देखो लाओ लाओ, देखो बाप तेरी, ये देखो इनको यहाँ रख देते हैं, इनको यहाँ और इनको यहाँ। माँ माँ मुझे दो ना। अब ये फूल भी सजा दो, ऐसे ऐसे दोनों, तुम भी सजा, तुम भी सजा अच्छी तरह, फूल सजा ऐसे ऐसे सजा। अच्छा अच्छा बाबा अच्छा, अब ये रथ हम तुम्हारे नीचे उतार दे। इधर आ, इधर करोगा? हाथ लगाओ जरा, संभाल के संभाल के संभाल के। हरी बोल। सो एट द एज ऑफ 5 years ही स्टार्टेड हिज रथ यात्रा। तो 5 साल की उम्र में उन्हें अपनी रथ यात्रा शुरू करी और आज भी इस्कॉन के हर टेम्पल में रथ यात्रा होती है। आपको पता है जगन्नाथ की रथ यात्रा थी। यस पुनिया, यू वांट टू से समथिंग बेटा? माता जी जो उन्होंने सबसे पहली मूर्ति रखी थी, हाँ ये वो भगवान जगन्नाथ की थी और जो बीच में थी वो बहन सुभद्रा की थी और जो कोने में थी वो उनके भ्राता बलभद्र की थी। यस बलदाऊ की, बलराम जी की थी। हरी बोल पुनिया। यस दैट्स राइट, दैट्स एब्सोल्युटली राइट। और आपको पता है कि जब उन्होंने ये रथ यात्रा करी तो उन्होंने अपने आसपास के सारे फ्रेंड्स को बुलाया और ये रथ यात्रा 7 days तक चली। तो 7 दिन तक वो रथ को यात्रा कराते रहे और सब लोग नेबर से सब लोग आए, सब लोग ने प्रसाद भी लेकर आए और सबको प्रसाद भी मिला। तो दिस वे शिला प्रभुपाद एंगेज ऑल हिज फ्रेंड्स ऑल हिज फैमिली इन जगन्नाथ रथ यात्रा। और रथ के आगे उन सबने क्या करा आपको पता है? उन्होंने हरे कृष्ण Yes, kirtan kara, right? So they did kirtan. Yes, dancing and kirtan. So they did this when he was 5 years old. Isn't it amazing? Yes, Mataji. Okay, let's watch more. Aage kya hua? Unki life, Shila Prabhupada ki life. So aap ye picture dekh sakte ho. Is picture mein you can see he's Abhay Charan. और अभय चरण ने रथ में जो जगन्नाथ जी उनकी आरती भी करी बिल्कुल वैसे जैसे कि एक्चुअल जगन्नाथ रथ यात्रा में होती है। और उनके सारे फ्रेंड्स आए, देखो कुछ कुछ फ्रेंड्स के हाथ में कृताल है और उनके घर में सारे नेबर्स प्रसाद भी लेकर आए, मृदंगा भी लेकर आए। सो एवरीबडी वॉज डांसिंग एंड इट वॉज फीस्टिंग एंड डांसिंग। सो 7 days तक फीस्टिंग और डांसिंग रहा क्योंकि अभय चरण ने जिद करी थी कि उनको रथ यात्रा करनी है। अब अभय चरण जब 5 years के हुए सो उनके पेरेंट्स उनके लिए एक राधा कृष्ण की डीटी लेकर आए क्योंकि उन्होंने देखा कि कैसे अभय चरण को इतना इतना स्नेह है राधा कृष्ण। तो उनके घर में ऑलरेडी एक राधा कृष्ण की डीटी थे जिनकी उनके फादर पूजा करते थे और उनके जो पास का मंदिर था वहां पर भी वो जाते थे रोज सुबह आरती अटेंड करने, शाम को आरती अटेंड करने। तो वो देखते थे कि कैसे अभय बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं कि जो राधा कृष्ण है उन्होंने कितना सुंदर श्रृंगार करा है, उन्होंने आज क्या पहना है, उनके चरण कितने सुंदर हैं। तो उन्होंने सोचा कि सही टाइम है कि अब अभय को अपने डीटीज मिले ताकि वो उन अपने डीटीज की पूजा कर सके। सो इमेजिन एट द एज ऑफ 5 years ही गॉट हिज ओन डीटीज टू वर्शिप। सो डू यू वॉन्ट टू सी हाउ? विल वॉच अ क्विक वीडियो ऑन दिस। ओके सुंदर बजाने लगा है बाबा। आओ राजेश्वरी गायत्री भवतारिणी जल्दी आके देखो बाबा क्या लाए हैं। आ जाओ सब आ जाओ, बैठो।
हाँ भाई, अब बताओ हम तुम्हारे लिए क्या लाए। अब बताओ बाबा तुम्हारे लिए क्या लाए हैं। सोचो सोचो, सोच के बता। बाबा क्या लाए हैं? बता। राधा गोविंद। ये देख, बिल्कुल ठीक कहा तुमने। ये देखो हम खोल रहे हैं, है ना अबे? ये गुड्डा गुड्डी का खेल नहीं है बाबा, ये तो स्वयं श्री कृष्णा और राधा रानी है ना? अबे मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि इनकी सेवा कैसे करें। So we saw at the age of 5 years, Srila Prabhupada got his own deities. और उनकी मदर ने क्या कहा? किसी ने सुना उनकी मदर ने क्या कहा? Anybody heard? उनकी मदर ने क्या कहा? बुलबुल आपने सुना उनकी मदर ने क्या कहा? कि ये मैम उनकी मदर ने कहा कि वो गुड्डे गुड़िया का खेल नहीं। हाँ, these are स्वयं, ये स्वयं राधा रानी कृष्णा, यानी कि ये सिर्फ मूर्ति नहीं है, this is these are राधा रानी एंड कृष्णा एंड they've come to योर हाउस। उनको अच्छे से ख्याल रखो। और उनके फादर ने क्या बोला? यस पुण्य, उन्होंने बोला, उनके फादर ने उनको क्या बोला अभय को कि वो क्या सिखाएंगे उनको? मैम हाउ टू वर्शिप देम प्रॉपरली। यस हरी बोल। यस नंदिनी मातरी, यस उनके फादर ने बोला कि आई विल टीच यू हाउ टू वर्शिप देम प्रॉपरली, राइट? Okay, let's go move ahead and let's see आगे क्या होता है श्रील प्रभुपाद की लाइफ में। So Srila Prabhupada, after his play school, he went to a school which was called Motilal Seal Free School. उसके बाद जब कॉलेज जाने का टाइम आया, he went to Scottish Church College. अब आपको पता है कि उस समय it was the time when independence movement was happening. So independence movement में गांधी जी वॉज प्लेइंग अनदर वेरी इंपॉर्टेंट रोल, राइट? गांधी जी ने अहिंसा का प्रचार करा। और कोई है जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट में काम कर रहा था? आपको पता है सुभाष चंद्र बोस के बारे में? एनीबडी हु नोज अबाउट सुभाष चंद्र बोस? रिद्धि माता जी नो अबाउट सुभाष चंद्र बोस? उन्होंने एक स्लोगन भी दिया था कि तुम मुझे खुशी। आपको पता बेटा? Yes, Mataji. Mataji, Subhash Chandra Bose said that you give me blood, I'll give you freedom. हाँ, ये तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा, right? तो सुभाष चंद्र बोस भी उसी कॉलेज में पढ़ते थे जहाँ श्रील प्रभुपाद पढ़ते थे, और वो उनसे एक ईयर सीनियर थे। और उनके कॉलेज में बहुत ज्यादा इंडिपेंडेंस को लेकर बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग मूवमेंट थी। एवरीबडी वाज सपोर्टिंग गांधी जी एंड एवरीबडी वॉन्टेड टू बॉयकॉट ब्रिटिशर्स। So Srila Prabhupada was also very actively involved in the movement. And then what happened? You know, and when, because he was studying in a Western college, वो Western philosophy पढ़ तो रहे थे, पर क्योंकि उनके बचपन से ही उनकी upbringing ऐसी थी कि उन्होंने बचपन से ही भगवत गीता पढ़ी थी, बचपन से ही भागवतम पढ़ी थी, बचपन से रामायण पढ़ी थी, तो वो देख सकते कि जो Western philosophy है वो कितनी खोखली है। वेस्टर्न फिलोसफी में उनको ये नहीं बताया जाता है कि वी आर नॉट दिस बॉडी, वी आर द सोल। वेस्टर्न फिलोसफी में हमें अपने लाइफ का मोटिव नहीं सिखाया जाता कि हमारे जीवन का क्या गोल है, वो नहीं सिखाया जाता। सो वो एजुकेशन तो ले रहे थे बट ही वॉज नॉट एट ऑल कन्विंस्ड। और जब टाइम आया ग्रेजुएशन कम्प्लीट करने के बाद, जब टाइम आया डिग्री कलेक्ट करने के लिए, तो उन्होंने डिग्री कलेक्ट नहीं करी। तो जब ग्रेजुएशन उनकी कम्प्लीट हो गई और जब उनको डिग्री कलेक्ट करने का टाइम आया, he did not go to collect his degree because he wanted to boycott the Britishers. So we'll see what happens, okay? Abhay Charan Day. ऐसा तो नहीं मालूम, मुझे तो नहीं मालूम। अब आई चलान दे
कहाँ कमाल मालूम नहीं कहाँ चला गया अबाई चरण दे मैं डर नहीं रहा चरण दे और ऐसा भी नहीं कि मुझे अपने देश से प्यार नहीं अबाई चरण दे और तुम देख लेना एक दिन सही समय आने पर मैं इन अंग्रेज So he wanted to do something for his country and he did not wanted to take his degree. अब क्या हुआ सबकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई अब अभी चरण के सारे फ्रेंड्स दे वांटेड टू गो ऑन अ वेकेशन सो सम पीपल सेड कि लेट्स गो टू हिल स्टेशन लेट्स गो टू शिमला लेट्स गो टू नैनीताल लेट्स गो टू माउंट आबू सो ऑल ऑफ दैट लेट्स गो टू जम्मू एंड कश्मीर सो ऑल ऑफ देम प्लान्ड कि हमें यहाँ जाना चाहिए पर कोई गेस करता है कर सकता है कि अभय चरण कहाँ जाना चाहते थे एनी गेसेस वेयर ही वांटेड टू गो ओके अदिति माता जी वृंदावन ओके आप पास हो वृंदावन यस माता जी वृंदावन नहीं अच्छा चलो यू आर क्लोजर ठीक है लेट मी गिव यू हिंट वो वहां जाना चाहते थे जिनकी उन्होंने रथ यात्रा निकाली थी जब वो 5 साल के थे जगन्नाथपुरी दैट्स राइट क्योंकि वो 5 साल से इतने फैसिनेटेड थे क्योंकि उन्होंने रथ यात्रा निकाली थी और आपको पता है जब वो छोटे से थे तब भी वो अपने पापा के साथ जब भी रेलवे स्टेशन आते थे तो वो चेक करते थे जगन्नाथपुरी की ट्रेन कितने बजे जाएगी वो बचपन से ही देखते थे कि मेरे को जगन्नाथपुरी जाना है तो व्हेन आफ्टर हिज ग्रेजुएशन वाज कंप्लीटेड ही डिसाइडेड कि अब मुझे जाना है जगन्नाथपुरी ऑन अ वेकेशन बट व्हाट हैपेंस जगन्नाथपुरी में हम देखते हैं ठीक है वी विल सी दैट लेट्स वॉच अ क्विक वीडियो व्हेन आई वाज स्मॉल हाउ मेनी टाइम्स आई रेड द ट्रेन टाइम टेबल नाउ आई हैव अ चांस टू गो देयर आई एम गोइंग टू जगन्नाथपुरी God bless you. Be careful. Even in a holy place, there are many cheaters. All right, Baba. It's the first time you're traveling alone. So I'm just a little worried, you know. But why, Baba? You're the one who always tells me that a devotee of Krishna is never alone. I'm your father, and I'm also getting old. See how I'm even forgetting my own instructions? Sit properly in the train, huh? Yes. See, your tram has arrived. All right, Baba. Acha, I'll go now. Listen, Abhay. Sit carefully in the train, huh? Yes, Baba. And also remember to keep away from the window, all right? Okay. And wherever you sit, keep an eye on your suitcase yes, all the time. Yes, Baba. Hmm? Take care of yourself. नमस्कार यस कैन आई हेल्प यू आई एम अभय सन ऑफ गौर मोहन दे गौर मोहन सन ओगो ओगो सुनचो सी हूज कम हियर कम कम इनसाइड डू यू रिकॉग्नाइज हिम इज गौर मोहन सन अभय गॉड ब्लेस यू Come, come, come. Come. So, tell me now, how's your father? He's very well. He has sent a letter for you. Letter? Sit down. Oh, this is indeed very good news. Gaur Mohan writes that you will be staying here for a few days. I've heard about you since my childhood, and I'm indeed very happy. To have met you. Both of you come wash your hands and feet and I'll go inside and prepare lunch for you.
It'll be such a pleasure to have you here. Fish? Yes, the fish is most famous here. Why don't you try it? But we are Vaishnavs. You're also Vaishnavs. And you eat fish? So what? What is wrong in that? It's wrong. Totally wrong. Vaishnavs would never eat meat and fish. Abhay! Abhay! Very bold. So what happened was कि वो जगन्नाथपुरी गए और जगन्नाथपुरी में उनके फादर के एक फ्रेंड रहते थे तो उनके वहां पर घर पे गए तो जब उन्होंने देखा कि वो लोग fish, they were eating meat, so he left their house immediately and then he stayed somewhere else and then he spent his time. So a Vaishnava is para dukh dukhi, वो ये नहीं देख सकते कि किसी भी जीव के ऊपर कोई भी आपत्ति आए. So he would always be concerned about all living beings, whether it is animals, whether it is plants, whether it is humans. So a Vaishnava would always be para dukh dukhi and para sukh sukhi. Auron ke sukh mein sukhi hote the aur auron ke dukh mein dukhi. Yes, Preeti, you want to say something, beta? Yes, Mataji. Mataji, wo Krishna ji ki aur Radha ji ke devotee the, to isliye wo ये चाहते थे कि किसी वो किसी जीव को मार के खा रहे थे तो फिर इसलिए वो ये नहीं चाहते थे. Yes, हरी बोल. इसलिए भी वो नहीं खाना चाहिए. Yes, हरी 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 बोल. थैंक यू सो मच बेटा. Yes, अब हम लास्ट चीज देखते हैं, then we'll go move on to our quiz today and there is an activity also. So after he came back from his vacation, he got a very good job. Despite the fact कि उन्होंने अपनी डिग्री नहीं ली, उनको एक बहुत अच्छी जॉब मिली एज अ मैनेजर इन अ फार्मेसी, अ बिग फार्मेसी कंपनी. अब वो जॉब कर रहे थे तो एक दिन उनके फ्रेंड, वो इनके फ्रेंड्स, कॉलेज फ्रेंड्स उनसे मिलने आए और उन्होंने बोला कि हम चाहते हैं कि आप एक बहुत ही ग्रेट पर्सनैलिटी से मिलो. आपको पता है कि कोलकाता में कोई आया है मायापुर धाम से, ये बहुत बड़े साधु हैं और हम चाहते हैं कि आप इन साधु से मिलो. अब शीला प्रभुपाद जो है वो साधु से मिलना नहीं चाहते थे क्योंकि बचपन में आपको याद है कि उनके फादर हमेशा साधु को घर में बुलाते थे और उनको बोलते थे कि शीला प्रभुपाद को ब्लेसिंग्स दो, उनको आशीर्वाद दो. लेकिन शीला प्रभुपाद देखते थे कि वो जो सारे साधु है ना, वो सारे अच्छे नहीं है. कुछ लोग ऐसे हैं जो सिर्फ पैसे के लिए आते हैं और वो सच में साधु नहीं है, क्योंकि साधु भगवद गीता में दिया हुआ है अ डिवोटी, अ ब्राह्मण. और अ साधु इज साधु बाय हिज नेचर, नॉट बाय हिज बर्थ. तो ही सॉ कि यू नो ये जो साधु हैं वो सच में बाय नेचर साधु नहीं है, उनमें वो क्वालिटीज ही नहीं है ब्राह्मण वाली. लेकिन उनके फ्रेंड ने उनको इंसिस्ट करा कि नहीं तुम चलो. सो वहां क्या होता है लेट्स वॉच और इसको ध्यान से देखना, बिकॉज आई विल आस्क यू क्वेश्चन ऑन दिस कि जो वो पहली बार साधु से मिलते हैं तो क्या होता है. ठीक है, इज इट फाइन? दिस इज द लास्ट वीडियो फॉर द डे. गिव मी अ थम्स अप इफ दिस इज फाइन. वॉच केयरफुली. ओके. Yeah, okay. Thank you, Aditi. Thank you, Akash. Thank you, Punya. Thank you, Bhavya. Work keeps going on. So, what is it? Can you please come with me? Where? I want you to meet someone. No. Who? A great personality. Rupen and I already met him. Who is he? Bhakti Siddhanta Saraswati Maharaj, a sadhu. No, Baba, no. I'm very sorry. I don't want to meet with any kind of sadhu. Abhay, I insist that you please come with me. The person I'm talking about is no ordinary sadhu. He's very learned. He has come from Mayapur. He's staying here in Ultadanga. I have a lot of work to do. I'll see him another time. That's strange. Being so religious, you don't want to come and see a sadhu? Naren, if he's a sadhu, tell me what is he doing in Calcutta? I've seen a lot of sadhus. I'm not interested in them. Abhay, I know that. But this one is different. Please come and meet him and give us your opinion. Come on, Abhay. All right then. But only for 5 minutes, huh? All right, Baba. Only for 5 minutes. But please come. All right, let's go. Ghosh Babu, I'll be back. No problem. I'll be here. Let's go. All right. Supreme benefactors such as Sri Chaitanya Mahaprabhu and his disciples never came before, are not present, and will not come again. Materialistic things may seem to be beneficial, but ultimately they all are harmful to mankind.
But Sri Chaitanya Mahaprabhu and his disciples are giving benefits that will deliver mankind from material existence. These benefits are not confined to one country or race, but are meant for the whole world. Therefore, the propagation of Sri Chaitanya Mahaprabhu's teachings is our prime responsibility. You. You are educated. Why don't you propagate the teachings of Chaitanya Mahaprabhu? Who, me? Yes, you. Go and spread the message all over the world. This is our primary duty. I beg your pardon. But who is going to listen to us in today's world? When every Indian is fighting for independence, first India must be freed from the British. You are correct. Freeing the country is also our duty. But not the main duty. What do you think? By gaining independence for India, you are going to become free? The politicians may change, but politics will remain. The independence which I am referring to is not dependent upon politics or geography. Everything in the material world is temporary. Only Krishna consciousness is eternal. The rules and regulations made by man will never be beneficial for mankind. The Vedic Shastra maintains this conclusion. When human beings consider their material bodies and the land of their birth to be worshipable, they fall into an illusion. And all the leaders in this world will not allow them to overcome this illusion. All living beings, not just humans, are servants of Lord Krishna. Thus, the ultimate goal of mankind is to understand this reality and explain it to others. Krishna Bhakti is independent of everything, including petty Indian politics. Preaching of Krishna Bhakti is so important that it cannot wait for anything. That is why educated young men like yourselves should try to understand and explain it to others. This is very important. All right, we will end the class here for today. Hare Krishna. Hare Bol. Okay, so let me ask you, what did the sadhu said the moment he saw Srila Prabhupada? Okay, Bhavya Mataji, do you want to see what did? Yes, yes, Mataji, व्हाट डिड ही से उन्होंने उनको क्या इंस्ट्रक्शन दी सबसे पहले देखकर उन्होंने क्या बोला उन्होंने कहा कि क्या पढ़े लिखे हो और आपको क्या करना चाहिए पढ़े लिखे आपको चेतन महाप्रभु की प्रीचिंग मतलब आपको श्रद्धा पर सॉरी चेतन महाप्रभु को प्रचार करना है तो वो फिर वो श्रद्धा जी कहते हैं नहीं नहीं चिल्ला प्रभा अभी वेट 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 सो ओके वेरी इंपॉर्टेंट यस सो सबसे पहले उन्होंने सब देखते ही उनको अभी चरण को बोला कि तुम पढ़े लिखे दिखते हो यू लुक एजुकेटेड व्हाई डोंट यू गो टू द वेस्टर्न कंट्री एंड प्रीच सो ये कब हुआ था दिस हैपेंड इन द ईयर 1922 बिफोर इंडिपेंडेंस और शिला प्रभुपाद अमेरिका कब गए थे 1965 So, इतने साल तक शिला प्रभुपाद के मन में सिर्फ ये था कि मुझे अपने गुरु महाराज की इच्छा को पूरा करना है आई हैव टू गो एंड प्रीच ओके सो आगे जाकर ये जो साधु हैं शिला प्रभुपाद के गुरु महाराज बनते हैं ओके नंदिनी व्हाट डिड शिला प्रभुपाद रिप्लाई जब साधु ने बोला कि आप तो पढ़े लिखे हो आपको वेस्टर्न कंट्री में जाकर yes, ma'am. तो शिला प्रभुपाद ने क्या बोला मैम ही सेड दैट इन टुडेज वर्ल्ड नो वन विल लिसन मी Yes. Why? Because India is ruled by Britishers. Very nice. Hari bol Nandini Mataji. Perfect. So, unhone bola ki today India is not independent. We are ruled by the Britishers. Hamari baat kaun sunega? So, our first job is to make us independent. So, uske baad Srila Prabhupada ne kya bola?
Does anybody, sorry, not Srila Prabhupada, uski baad sadhu ne kya bola? Does anybody remember? Okay, Bhavya Mataji, do you remember? Mataji, unhone kaha ki ye jo world hai ye temporary hai, only Krishna consciousness is internal. Permanent, yes. Srila Bhakti Siddhanta Thakur kehte hain ki unko Srirupaji ji ko samjhate hain ki Krishna das sada udas sada binda maya das sada udas and Krishna Maya Das Sada Udas and Krishna Das Sada Bindas. So, we explain that this world is temporary, only Krishna consciousness is internal. Yes, that's right. Hari Bol. And then he also said, Ananya Mataji, I'm not able to see you. Can you raise your hand or... Ananya. Okay. Okay, Ananya Mataji, can you unmute yourself? I'm not able to see you here. Yes, Mataji. Yes, Mataji, I'm not well, that's why I have not switched on my video. No problem. That's okay. Yes, go ahead. The Brahmin, when after Srila Prabhupada, the Brahmin said that freeing India is our duty, but not our main duty. Our main duty is to spread the Krishna consciousness around the world. Yes, Hari Bol. Thank you so much, Ananya Mataji. That's perfectly correct. And then he also said, "Keep politicians will change. Aaj aap British ke dwara rule kare ja rahe ho, kal aapko Indians rule karenge. But politics will not change. Jo problem pehle hai, wo aage bhi rahengi. But Krishna consciousness is an emergency. If this is the time, everybody needs Krishna consciousness. Kyunki sare jeev jo hain, unko all the living beings, whether they're human, animals, and trees, their true relationship is that they are the soul and not the body. And their real place is where Krishna is, which is the permanent place, right? So, ye unhone bataya. So, that was the last thing that we discussed today. We'll do a quick quiz. And then after that, we'll do a quick activity. Actually, somebody wanted to know when is the Janmashtami competition. So, Janmashtami competition, ye hai ki beta, aapko apni video record karke bhejni hai 23rd se pehle. So, uske baad jo video record karke aap bhejoge, uske basis par your the winners will be judged. And the results for the winners will be announced on the day of Janmashtami. YouTube पे अनाउंस करा जाएगा पंजाबी इसकॉन पंजाबी बाग पे एंड ऑल ऑफ यू हु विंस विल गेट अ प्राइज. सो आपने देखा है कि हर उसके देयर फोर कैटेगरी और तीन एज ग्रुप है, तो हर एज ग्रुप में हर कैटेगरी के फर्स्ट थ्री विनर्स होंगे और एक कैटेगरी आई थिंक कंबाइंड है स्टोरी टेलिंग एंड डांसिंग. सो दैट मीन्स पांच कैटेगरी है और पांचों में तीन ग्रुप्स हैं. सो 5 3s are 15 और तीन तीन प्राइज होंगे फर्स्ट सेकेंड थर्ड. 15 3s are 45 राइट. So 15 3s are 45. So that means that everybody, well, 45 prizes will be distributed. Plus there will be other complimentary gifts also. So do participate. Haji beta, yes. Mataji, can we send the video today? हाँ बेटा आप आज भेज सकते हो. आप 23rd से पहले भेज सकते हो. अभी बहुत time है. Don't worry. But 23rd से, which is next month, next to next month, जो Monday आएगा, उससे अगले Monday से पहले. Mataji, एक बार please. हाँ शो श्रेय बेटा, मैं ये बोल रही थी कि जो जन्माष्टमी कंपटीशन है उसमें फोर कैटेगरीज है. एक आप स्टोरी टेलिंग कर सकते हो, आप श्लोका रिसाइटेशन कर सकते हो, आप डांस कर सकते हो, आप वैष्णव सॉन्ग सिंग कर सकते हो. तो ये इनके वीडियोस बनाकर आपको भेजनी है और उस नंबर पे भेजनी है जो आपको मैसेज में दिया था. 23 हाँ थैंक यू निशिका माताजी. अक्षय आई विल जस्ट टेक योर आकाश आई विल जस्ट टेक योर मैसेज. निशिका बेटा आपको कोई भी भजन के ऊपर डांस करना है. एनी सॉन्ग व्हिच इज रिलेटेड टू गॉड. सो एनी वैष्णव सॉन्ग इज व्हाट यू हैव टू डांस ऑन. यू कैन लुक एट माधवाज रॉक बैंड के बहुत सारे हैं. यू कैन सिंग एनीथिंग ऑन दैट. ओके मैम. आकाश से दैट अगेन बेटा, आप क्या कह रहे हो माताजी?
चारों में से आप किसी भी कैटेगरी में कर, आप चाहो तो चारों में भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, जैसे विद चारों में पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो चारों के अलग अलग प्राइजेस हैं, सबको सबको अलग इकट्ठे नहीं सबको, जो डांस में 3 प्राइजेस होंगे लेकिन तीन तीन एज ग्रुप के हिसाब से, तीन एज ग्रुप है ना, तो तीनों एज ग्रुप में तीन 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 प्राइजेस होंगे, सो 9 में 9 श्लोका में 9 उसमें स्टोरी टेलिंग। माता जी एक्सक्यूज मी। हां जी बेटा। माता जी देयर वाज अ फॉर्म इन व्हिच इट वाज रिटन दैट वी कैन चूज आइदर फैंसी ड्रेस और स्कर्ट फॉर द जन्माष्टमी कंपटीशन। हां so can we choose the fancy one or anything we want? Yes, yes, anything you want. Fancy dress bhi hai. Sorry, thank you, I missed out on that. Fancy dress bhi. Aapko jo jis pe participate karna hai wo participate kar sakte ho. Okay, mata ji. Mata ji, koi film movie ka song pe matlab kar sakte hain kya? Dance? Video ka song kar sakte ho. Provided it is Krishna conscious song. Or provided wo bahut cheap na ho. Matlab music ka song kar sakte ho. Jaise ki बहुत सारे सॉन्ग्स हैं जैसे कि मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है, जैसे आप एक सजेस्ट करो मैं आपको बताती हूँ, मुझे पता नहीं आप कौन सा सोच रहे हो, आप मूवी का भी कर सकते हो पर वो कृष्णा कॉन्शियस होना चाहिए। हाँ यस कर, बिल्कुल कर सकते हो, डेफिनेटली हरे कृष्णा हरे सॉन्ग, हाँ उसपे भी कर सकते हो, और जैसे कृष्णा के बहुत सारे सॉन्ग्स हैं जैसे कि, और भगवान राम के भी बहुत सारे सॉन्ग्स हैं, जैसे वो सॉन्ग है ना एक सॉन्ग है मूवी का रघुपति राघव राजा राम पे कर सकते हो, एक और सॉन्ग है वो जो मूवी थी ना, एक मूवी बहुत चली थी वो जो दादाजी मूवी का नाम बता दो, हाँ वो याद नहीं आ रहा ना, कर कर नहीं थी, क्या नाम था उस मूवी का, वो जो जिसमें आमिर खान था जो वो विलेजर था, फिर वो ब्रिटिशर्स ने बोला कि तुम क्रिकेट का मैच करो, लगान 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 उसमें एक सॉन्ग था ना ओपा लन्हारे, है ना उसमें भी कर सकते, और एक सॉन्ग है ना कि माता जी कोई सॉन्ग है वो कृष्णा है, हाँ वो काना है, हाँ वो कृष्णा है, राधा कैसे न जले, ऐसे भी सॉन्ग है ना, हाँ वो वाला पे भी, इसमें भी कर सकते हो, so any song that you think जो आपको लगता है कि वो माता जी fancy dress वाले competition में हम लोग को video बनाना है, हाँ बेटा video बनाना है आपको, पहले you have to dress up और जो जो आप dress up करने हो रहे हो उसका एक dialogue बोलना है, ठीक है माता जी, श्लोका recitation में क्या करना है, श्लोका recitation में आपको श्लोका recite करना है, और अगर आप with meaning करोगे तो हमें extra point मिल जाएंगे, तो आप 1 से लेकर 4 तक कितने भी श्लोक रिसाइट कर सकते हो, हाईएस्ट कौन लिया बेटा, माताजी आई वांटेड टू आस्क समथिंग, यस कार्तिक, एक्सक्यूज मी मैम व्हाट आर द कैटेगरीज, हां यस आई विल शेयर द मैसेज अगेन, कैटेगरीज आर श्लोक रिसाइटेशन, डांस, स्टोरी टेलिंग, फैंसी फैंसी ड्रेस एंड वैष्णव सॉन्ग, सो 5 कैटेगरीज है, and Mataji in fancy dress we can dress as any character from Krishna Leela, right? Yes, yes, any character from Krishna Leela or any character from Mahabharat also. Okay, Mataji. That is also fine. Yes. Kartik Prabhu, you want? Haan ji, beta. Mataji will give some on her hand. Bhavya, say that again, beta. Baaz nahi aa rahi. Ab kya keh rahe ho? Mataji will give some on her hand. Haan, beta. Gift aapke ghar aayenge. You will get the gift at your home. Theek hai? Kartik Prabhu, you want to say something, beta? Yes, Mataji, I wanted to ask that can we send the shlokas that we have learned in the shloka class with Mataji? Yes, yes, absolutely. Okay, Mataji. एक चीज़ I want to tell you, जब आप अपनी shloka recitation record करोगे, उससे पहले make sure you practice the shloka correctly, और YouTube में एक बार उसको सुन लेना, क्योंकि क्या होता है कि shloka recitation में pronunciation of the Sanskrit word is very important. ठीक है, तो आप उसको YouTube में सुन सकते हो, आप पहले अगर आप चाहो तो मुझे बता सकते हो आप कौन सा श्लोक रिसाइट करोगे, आई कैन सेंड यू द YouTube वीडियो, आप उसको सुनकर अच्छे से रिसाइट कर सकते हो, और जो आपने सीखा है डेफिनेटली वो कर सकते हो एंड विद मीनिंग। एक्सक्यूज मी मैम। हां जी बेटा। आई हैव लर्नड विद मीनिंग। व्हाट इज द प्राइस? यस, सो दैट प्राइस इज अ सरप्राइज, सो प्राइस यार आई डोंट नो व्हाट इज द प्राइस, बट जैसे लास्ट टाइम विद इट वन I think a third prize in something. And he got a diary. It was a sequence wali diary. Very beautiful diary. It had a sequence work. You know how
when you click on the sequence, वो उसका color change हो जाता है, shade change हो जाता है, and he got a very beautiful pen, और उसको एक और चीज मिली थी, he got three gifts. हाँ, yes. So ऐसे करके दे lot of gifts. माताजी, I know. आपका भजन भी चलेगा ना? हाँ, yes, बिल्कुल चलेगा, definitely. अर्जुन वैष्णवा song में you can sing with instrument. तो आप तो कैसे हो बजाते हो, तो आप कैसे के साथ गा सकते हो? माताजी. आपको म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी यूज करना है, तो जैसे कि आप करताल यूज कर सकते हो, आप कैसियो यूज कर सकते हो, आप वो भी कर सकते हो. आप अपना म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनाकर भी कर सकते हो, दैट इज कम्प्लीटली ओके. ठीक है. And Mataji, can we send the video as soon as possible, like today? हाँ, आज भेजोगे तो बहुत अच्छा, क्योंकि they've already started receiving the videos. तो आप जितने जल्दी भेजोगे उतने ज़्यादा better है. ठीक है? ठीक है Mataji. Okay, ma'am. Bye, ma'am. No, wait. There is a quiz. No, bye, ma'am. So we have quiz. Okay. So and we also have an activity which I'll send on homework. एक हमें कार्ड बनाना है एक्टिविटी में, ओके, व्हिच आई विल शेयर द यूट्यूब लिंक विद यू. माताजी, अभी हम क्विज करते हैं, उसके बाद देन वी कैन एंड द क्लास. सो दिस इज अ क्विज व्हिच डज नॉट हैव एन ऑप्शन. सो आई विल अनम्यूट ऑल ऑफ यू एंड देन यू रेज योर हैंड एंड देन आई विल अनम्यूट यू. ठीक है. सो लेट्स बिगिन विद द क्विज. Okay, so first question is, every time Abhay used to be in trouble, he used to remember whom? So, har mission jab Abhay trouble mein hote the, musibat mein hote the, to kisko yaad karte the? Police ko yaad karte the, ya bolte the mamma, kisko karte the Riddhi Mata ji? Radha Krishna ji. Yes, thank you. Hari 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 bol. Very good, perfect. Yes, wo Radha Krishna ko yaad karte the. Hari bol. Okay, next one. When Abhi was young, what was his favorite food? Unko sabse acha kya lagta tha? Unko burger acha lagta tha, unko pizza acha lagta tha, unko patties achi lagti thi, ice cream achi lagti thi. Bulbul Mataji, do you want to unmute yourself and say, tell unko kya acha lagta tha? Kachori. Yes, hari bol. Aur kyunki unko kachori achi lagti thi, so unki nani unko kuch bulati thi. Kisko pata hai wo kya bulati thi unko? उनको एक नाम दी ना, उनकी नानी ने उनको एक नाम दिया था. Anybody remembers? अदिति माताजी, do you remember क्या नाम दिया था? कचौड़ी मुख. हाँ, कचौड़ी मुख. हरी बोल. कचौड़ी मुख बुलाती थी इनको. हरी बोल. Okay, next question. What was the prediction done by the astrologer for Srila Prabhupada? अब Srila Prabhupada जब बिल्कुल छोटे थे, जब वो पैदा हुए थे, तो जो ज्योतिष आया था, उन्होंने उनके लिए तीन प्रिडिक्शन करी, तीन भविष्यवाणी करी थी. तो वो तीन भविष्यवाणी क्या थी, किसी को याद है? ओके, नंदिनी माता जी, डू यू रिमेम्बर व्हाट वाज द भविष्यवाणी? मैम, ही सेड दैट ही विल रोम एंटायर वर्ल्ड. यस, ही विल बिल्ड 108 मंदिर. यस, एंड he will preach, he will give teachings in abroad. Yes, and what kind of teaching? Maths, English, science? Ma'am, Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. Yes. Hari bol. Thank you so much, Nandini Mata. That's right. So it was predicted that when this little boy will become 70 years old, he will go around the world and he will preach the culture of India to everybody. Hari hari bol. Thank you so much, beta. Okay, let's look at the next one. What was Srila Prabhupada's father and mother's name? Unke mamma, unke papa ka kya naam tha? Theek hai, Himandi beta, do you remember? One, two, three, four, five. I don't know who's 1, 2, 3, 4, 5. But do you remember what was the name of his mother and father? Ananya, आपको याद है बेटा?
Mataji, his mother's name was Rajni De and his father's name was Gur Mohan De. Yes, Hari Bol. His mother's name was Rajni De and father's name was Gur Mohan De. Hari Bol. Okay, let's look at the next one. What gift did Srila Prabhupada's father give him when he was 5 years old? तो उन्होंने उनको लैपटॉप ला कर दिया, टैबलेट ला कर दिया, कि उन्होंने उनको एक न्यू टेलीविजन दिया, बाइसाइकिल दी. आकाश, आपको पता है क्या ला कर दिया उन्होंने उनको? यस, हरी बोल. उन्होंने उनको उनकी पर्सनल राधा कृष्ण की डीटीज ला कर दी. हरी हरी बोल. थैंक यू, ऑल ऑफ यू वेरी अटेंटिव. ओके, व्हेन श्रीला प्रभुपाद वॉज लिटिल, उनके और कौन कौन से चाइल्डहुड नेम थे, उनके कौन कौन से पेट नेम थे? रशिता, यू रिमेम्बर? रशिता और श्रेया, डू यू वांट टू आंसर, उनके कौन कौन से पेट नेम थे? माताजी, कैन यू हियर मी? यस बेटा, आई कैन हियर यू नाउ. यस यस, माताजी, नंदलाल एंड नंदू. यस, नंदूलाल एंड नंदू. और क्योंकि वो कचौड़ी खाती पसंद थी, उनको उनका क्या बुलाते थे? कचौड़ी मुख. यस, हरी बोल. यस बुलबुल, और कोई नाम था इसके अलावा? नंदूलाल और नंदू, कचौड़ी मुख, अभय. यस बेटा, यस गो अहेड. यस श्रेया, कुलचा. यस कुलचा, मोती. यस दैट्स राइट, मोती भी बुलाते हैं उनको. हरी हरी बोल, वेरी गुड. ओके, लेट्स सी व्हाट एल्स. In childhood, Srila Prabhupada used to hear stories like Cinderella. He used to hear story like किस type की stories वो सुनते थे? Fairy tale stories like Cinderella की story सुनते थे. और Shreya, do you want to tell कौन कौन सी story सुनते थे वो? जी, भगवत गीता, श्रीमद्भागवतम. हाँ, और भगवत गीता, भागवतम, और कौन कौन सी story सुनते थे? जिसमें भगवान राम रहते हैं उसको क्या बोलते हैं? रामायण. यस यस यस, हरी बोल. यस आकाश, और कौन सी स्टोरी सुनते थे? रामायण, और किसकी सुनते थे? कृष्ण जी की स्टोरी सुनते थे मैम. महाभारत, और महाभारत की स्टोरी भी सुनते थे. हरी बोल. यस, तो वो अपनी नानी से और अपनी दादी से महाभारत, रामायण और श्रीमद् भागवतम की स्टोरी सुनते थे. जब अभय जन ने ग्रेजुएशन करी तो अपनी फर्स्ट वेकेशन में वो कहाँ गए? गोवा गए कि अर्जुन, यू वांट टू टेल, वो अपनी फर्स्ट वेकेशन में कहाँ गए थे? मैम, मे आई टेल? हाँ, यस अदिति, गो अहेड. यस बेटा, जगन्नाथपुरी. यस, वो जगन्नाथपुरी कहते हैं. हरी बोल. ही डिडंट गो टू गोवा और न्यूजीलैंड और स्विट्जरलैंड, ही वेंट टू जगन्नाथपुरी. ओके, जब श्रीला प्रभुपाद का बर्थ कब हुआ था? श्रीला प्रभुपाद कब पैदा हुए थे? वो कौन सा दिन था जब श्रीला प्रभुपाद पैदा हुए थे? ओके बुलबुल, यू वांट टू से टेल बेटा? 1st सितंबर 1876 में आफ्टर रजनी डे वांटेड अभी टू बिकम अ, तो रजनी डे वो चाहती थी कि जब अभी बड़े हो जाए वो पढ़ लिख कर क्या बने? माताजी, लॉयर. लॉयर, यस, हरी बोल, दैट्स राइट, हरी हरी बोल. ओके, what did the doctor prescribe? जब अभी 1.5 साल के थे, उनको टाइफाइड हो गया, तो डॉक्टर ने उनको क्या प्रिस्क्राइब करा? कार्तिक प्रभु जी, you want to tell? क्या डॉक्टर ने उनको क्या प्रिस्क्राइब करा, क्या दवाई दी उनको खाने के लिए? Yes, माता जी. Yes, माता जी. The doctor prescribed them to drink the chicken soup so as to cure the disease of typhoid. Yes, hari bol. Thank you so much. To which he refused it. Yes, which he refused, he vomited. And then उनकी father, because he was pure devotee, he took shelter of Krishna and he said, dear Radhe Rani Krishna, this is your child. If you desire, please cure him. If you desire, then you take him back. Okay? Now next question. Gaur Mohan De wanted Abhay Charan to become what? वो क्या चाहते थे कि Abhay Charan बड़े होकर क्या बने? Himani, do you remember? You want to answer, beta? Ma'am, pure devotee.
Yes, वो चाहते थे कि वो शुद्ध भक्त बने भगवान के, राधा रानी कृष्ण के शुद्ध भक्त बने। और जब वो जो साधु है, जब वो साधु ने श्रील प्रभुपाद को पहली बार देखा ही था, तो उन्होंने उनको सबसे पहली इंस्ट्रक्शंस क्या दी? अर्जुन, यू वांट टू आंसर? Whoever is not Sanskriti, do you want to answer? Shaleen, Shireen, आप आंसर करना चाहोगे बेटा? Okay, Nandini, you want to answer, beta? Ma'am, he said that you look educated. Why don't you give teachings of Krishna consciousness? Hari bol, hari hari bol. Thank you so much. Now we have next question. I will unmute everybody. Okay, next question is, in which college did Srila Prabhupada go? Kisi ko college ka naam yaad hai? Ma'am, Scottish Church? Scottish Church College. Hari bol. Very good. And last question. Srila Prabhupada used to wake up hearing the sound of the ghanti of his father. Ghanti. When he used to play. Mandir ki ghanti. That's right. Hari bol. Yes, that's right. वो आवाज सुनते थे अपने पापा के घंटे की, क्योंकि वो पूजा कर रहे थे। अच्छा, अब हमें एक होमवर्क करना है, गिव यू एन होमवर्क। हमें एक थैंक यू कार्ड बनाना है, ठीक है? सो ये कार्ड, दिस इज अ वेरी ब्यूटीफुल कार्ड। हाँ, आई विल शेयर दैट लकी ड्रॉ डिटेल्स विद यू। So, but before that, I'll just quickly tell you the homework and then we'll end the class. Yes, I will make the thank you card. I should open that. Haan, yes. So, yeh hame pull bhi card banana hai. Aur yeh hame card kis liye banana hai? We'll put a thank you note for Srila Prabhupada. So, hame ek thank you note banayenge Srila Prabhupada ke liye. Aapko kuch bhi agar lagta hai ki, you know, ki because of Srila Prabhupada, aaj hum ye stories sun pa rahe hain, because of Srila Prabhupada, hum Bhagavatam classes kar pa rahe hain. Is it important to be connected to Krishna? Is it important to be connected from God? Wo log, और व्हाट इज द डिफरेंस? आप इतना टाइम हो गया, आप आपने उन्हें भगवद गीता क्लास अटेंड करी, भागवतम अटेंड करी, आपको ये लगता है कि भगवान से जुड़ना जरूरी है? और है तो उसका क्या बेनिफिट है? तो एंड सो राइट डाउन ऑल ऑफ दैट। यू कैन राइट एनीथिंग। यू कैन थैंक यू श्रील प्रभुपाद, और थैंक यू दैट आई थैंक यू कृष्णा, यू नो, एनीथिंग दैट यू फील, दैट यू नो, we feel why Krishna consciousness is important. And why is it important ki hum log Bhagwan ki sharan le aur Bhagwan ko hamesha yaad rakhe? What is the difference of a person who does not remember God, and what is the difference of a person who remembers God? Farak kya hai? To aisa aap ye agar khud ki koi realization hai, so write down. Meri to bahut sari realizations hai, matlab I have so many realizations I can't tell you. I mean, I used to share it in my Bhagavad Gita class, but I'll share one with you. Ki, you know, when I came into Krishna consciousness only 6 years back. So, 6 saal se pehle, 6 saal, agar main apni life batau, 6 years pehle, to I was a atheist. Main Bhagwan pe vishwas nahi rakhti thi. I used to think ki, theek hai, there is a power, but I used to think ki science explains everything. You know, there is no God. And how I came into Krishna consciousness was, मैं एक बार अपनी ना friend के साथ argue करी थी, बहस करी थी कि हमें अंडा क्यों नहीं खाना चाहिए। So I was telling her why not, जैसे हम खेतों में अन्न उगाते हैं वैसे अंडा भी तो उगाया जाता है ना, there is a poultry farming होती है, right? Farming होती है इनकी, so क्यों नहीं खाना चाहिए ना, ये सब बेकार की बातें हैं, ये सब, you know, you should not listen to this. So my friend, she was a devotee. I mean, in fact, she was not even a friend at that point of time. She was a colleague of mine. मेरे office में मेरी colleague थी. तो वो मुझे बहुत प्यार से समझा रही थी और मैं बहुत गुस्से से उसको reply कर रही थी. मैं कहती हूँ तुम बुद्धू हो, तुम क्या कर रहे हो, कहाँ फंसे हो, क्या बेकार की बातें, you know, you're listening. And then she said कि why don't you read Bhagavad Gita? तो उसने मुझे Bhagavad Gita की book दी. मैंने कहा मैं नहीं पढ़ूंगी Bhagavad Gita. It is so big. I can't read such a big book. Though I was a very good reader and used to read a lot of books. So then she said, अच्छा ठीक है. So she downloaded an app on my phone. Bhagavad Gita का app उन्होंने मेरे phone पे download करा, and she said, read this. So just because I wanted to challenge her, तो मैंने कहा ठीक है मैं पढ़ लेती हूँ. तो मैंने उस दिन office में meeting, I went to the meeting room. I took 2.5 hours.
and I read the whole translation of 700 verses. So basically 700 sentences hain English mein translated the, to maine wo 700 sentences pad liye. And while I read, even in, when I reached to chapter 2, jaise main chapter 2 mein hi pahunchi, I realized ki I'm such a big fool. You know, mujhe is baat ka ehsaas hua ki वो फूल नहीं है, आई एम अ फूल. वो बुद्धू नहीं है, मैं बुद्धू थी. एंड आई फेल्ट सो अशेम्ड ऑफ माई सेल्फ. मतलब जो मैंने पढ़ा, मुझे नहीं पता था कि वी आर द सोल एंड नॉट दिस बॉडी. एंड द होल थिंग चेंज्ड. एंड देन आफ्टर दैट स्लोली, वेरी स्लोली, आई स्टार्टेड कमिंग टू द टेम्पल एंड दिस सो मेनी थिंग्स चेंज. द फर्स्ट थिंग दैट श्रील प्रभुपाद टॉट अस एज अ चाइल्ड कि हमें कृष्णा पर विश्वास रखना चाहिए. अब मैं आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ. जैसे कि यू नो देर वॉज अ टाइम वेन आई यूज टू गो टू ऑफिस, आई यूज टू गो टू ऑफिस टू नोएडा. अब नोएडा इज वेरी फार अवे फ्रॉम हियर, इट यूज टू टेक मी 1.5 hours. सो जहाँ पर भी मौका मिलता था ना, आई यूज टू स्पीड अप, 70-80 की स्पीड पर चलाती थी ताकि मैं टाइम ना वेस्ट हो और मैं जल्दी पहुंच जाऊँ. अब आफ्टर आई केम इन टू कृष्णा कॉन्शियसनेस, माई थॉट प्रोसेस चेंज. तो एक बार क्या था, मैं लेट हो रही थी ऑफिस के लिए. तो आई वॉज ड्राइविंग एट अ स्पीड ऑफ 80 फ्लाईओवर, क्योंकि फ्लाईओवर पर तो कोई रेड लाइट नहीं होती ना. और तो आई वॉज ड्राइविंग एट द स्पीड ऑफ 80. तभी ना अचानक ना एक गाड़ी, कुछ गाड़ियां ना मेरे आगे आ रही थी. सो देयर इज अ कार दैट केम इन फ्रंट ऑफ मी और वो चला रहा था 40 की स्पीड पे. अब ऑब्वियसली क्योंकि वो मेरे आगे है और 40 की स्पीड पे चला रहे, तो मुझे स्लो स्पीड थोड़ी धीरे करनी पड़ेगी. तो मैंने देखा कि धीरे चला रहा है और मेरे को लेट हो रहा है, मुझे ऑफिस पहुंचना है. तो मैंने इसको ओवरटेक करा गलत साइड से. लेफ्ट साइड से कभी ओवरटेक नहीं करते, ठीक है. तो मैंने इसको लेफ्ट साइड से ओवरटेक करा और फिर आगे पहुंच गई. फिर थोड़ी देर बाद फिर एक और कार मेरे आगे आ गई. अगेन द कार वॉज ड्राइविंग स्लोली. एंड देन आई थॉट कि यू नो व्हाई इज दिस हैपनिंग, कि बार बार मेरे आगे गाड़ी क्यों आ रही है. देन आई थॉट कि यू नो मे बी शायद ये कृष्णा का प्लान है. सो आई सेड ठीक है, फाइन, इफ इट इज कृष्णास प्लान, आई एम नॉट गोइंग टू ओवरटेक दिस कार, क्योंकि कितनी बार गलत साइड से ओवरटेक करूंगी, है ना. तो फिर मैंने ठीक है, मैं धीरे धीरे चलाने लगी उसके पीछे. अब उसके 2-3 minutes बाद जब फ्लाईओवर खत्म हुआ और गाड़ियां फ्लाईओवर के नीचे उतरने लगी, तो आगे बहुत सारे ट्रैफिक पुलिस वाले खड़े हुए थे और वो स्पीडिंग का चालान कर रहे थे. एंड आई वाज लाइक, मेरे तो बिल्कुल होश उड़ गए. मैंने कहा ओह गॉड, मैं ऑलरेडी लेट हूँ, मेरा चालान हो जाएगा क्योंकि मैं स्पीड अप कर रही थी. देन आई रियलाइज जैसे वो गाड़ियां आगे आ रही थी, जो मेरी गाड़ी आई, उन्होंने बोला जाओ जाओ जाओ, बिकॉज क्योंकि मेरे आगे वो गाड़ी आ गई थी, इसलिए मेरी स्पीड बहुत धीरे हो गई थी, तो उन्होंने मेरा चलान नहीं हुआ. सो ऑल आई एम ट्राइंग टू से, मैं ये नहीं कह रही कि गलत काम करो और भगवान का नाम लो. मैं बस ये कह रही हूँ कि हमारी लाइफ में जो भी होता है ना, इट इज कृष्णाज बिगर प्लान एंड वी शुड अंडरस्टैंड दैट. मैं पहली बारी में भी समझ सकती थी, मैं पहली बारी में भी कह सकती थी मे बी इज कृष्णाज प्लान, लेट मी स्लो डाउन, बट आई टुक सम टाइम टू अंडरस्टैंड. सो दिस हैपेंस, दिस इज अ डिफरेंस बिटवीन अ डिवोटी एंड नॉन डिवोटी. जो एक भक्त होता है ना, वो अपनी लाइफ में जो भी होता है वो उसको एक्सेप्ट करता है, ये सोचकर कि वो भगवान का प्लान है, भगवान की इच्छा है, हरी इच्छा है या हरी हरी कृपा है. सो आपकी जो भी रियलाइजेशन है वो आप बेसिकली थैंक यू नोट पर लिख सकते हो. आई मीन आई एम जस्ट ट्राइंग टू टेल यू स्टोरी जस्ट टू गिव यू एन एग्जांपल. बट व्हेन यू मेक दिस थैंक यू कार्ड, जस्ट राइट योर रियलाइजेशन इन, ओके. और अगर कुछ भी नहीं समझ आए तो आप थैंक यू भी लिख सकते हो. हाँ जी बेटा, किस भव्य माता जी, हाउ डिड यू जॉइन विद इस्कॉन? तो मैंने सबसे पहले, माई फ्रेंड वॉज अ डिवोटी, तो उसने मुझे भगवद गीता पढ़ाई. उसके बाद भी ना मैंने इस्कॉन टेम्पल बहुत टाइम तक नहीं आई. उसके बाद यू नो आई यूज टू लिसन टू व्हाट शी यूज टू टेल. सो धीरे धीरे जैसे वो सुनती थी, आई गॉट वेरी अट्रैक्टेड. एंड देन उसने बोला कि ना सैटरडे संडे को मॉर्निंग में भागवतम क्लास होती है, वहाँ पर स्टोरीज होती है. सो दैट्स व्हेन आई फर्स्ट केम इन द मॉर्निंग क्लास. और उस दिन भी मतलब जो नॉर्मल भागवतम क्लास होती है ना, अगर मैं नॉर्मल भागवतम क्लास में आती हूँ तो शायद मैं एक क्लास के बाद दोबारा नहीं आती. पर उस दिन एक स्पेशल क्लास थी भागवतम क्लास के बाद, वहाँ पे क्वेश्चन आंसर्स थे एंड आई गॉट रियली एंगेज्ड. तो अगेन भगवान की मर्सी थी ना कि उस दिन अलग क्लास हुई नॉर्मल क्लास से. तो बिकॉज कृष्णा न्यू दैट यू नो ये सीधी उंगली से, ये वाला घी सीधी उंगली से नहीं निकलेगा, इस घी के लिए उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी. तो ही मेड अ स्पेशल क्लास फॉर मी दैट डे, जो मैं पहली बार मंदिर आई. सो उसके बाद ऑब्वियसली व्हेन यू लिसन अबाउट गॉड, यू ऑटोमेटिकली गेट अट्रैक्टेड. So, सबसे पहली चीज होती है टू हैव डिजायर. व्हेन यू हैव डिजायर, कृष्णा विल ऑटोमेटिकली मेक द प्लान्स टू प्रोटेक्ट यू.
ठीक है. सो विद दिस वी विल एंड द क्लास टुडे. मैम कैन आई आस्क यू समथिंग? हां जी बेटा. यस यस श्योर डेफिनेटली बेटा. मैम हाउ डिड श्रीला प्रभुपाद गेट द नेम श्रीला प्रभुपाद बिकॉज हिज नेम वाज अभयचरण. हां यस थैंक यू नंदिनी वेरी नाइस. आई हैव द सेम डाउट. हां यस. सो श्रीला प्रभुपाद का पूरा नाम है एसी भक्ति वेदांता स्वामी श्रीला प्रभुपाद. एसी का मतलब है अभय चरणावृंद. तो अभय चरणावृंद उनका नाम है. भक्ति वेदांता उनको टाइटल मिला जब उन्होंने संन्यास लिया. तो उनको संन्यास मिला तो उनको लिया तो उनको एक टाइटल मिला भक्ति वेदांता. और जब उन्होंने श्रीला प्रभुपाद ने जब और जब उन्होंने यूएस जाकर इस्कॉन की स्थापना करी यानी इस्टैब्लिश इस्कॉन. तो जो गौड़िया मठ थे उन्होंने डेजिग्नेशन दी श्रीला प्रभुपाद. सो श्रीला प्रभुपाद ना इट्स एक्चुअली नॉट इवन अ नेम इट्स अ डेजिग्नेशन. जैसे उनके जो गुरु हैं उनके गुरु को भी हम कह सकते हैं श्रीला प्रभुपाद श्रीला भक्ति सिद्धांता सरस्वती महाराज. तो श्रीला प्रभुपाद इज अ डेजिग्नेशन. पर क्योंकि हमारे इस्कॉन में ही इज द ओनली फाउंडर आचार्य एंड ही इज द प्रोमिनेंट आचार्य तो हम उन्हीं को सीधा श्रीला प्रभुपाद से एड्रेस करते हैं. उनका पूरा नाम है एसी भक्ति वेदांता स्वामी श्रीला प्रभुपाद. तो ये उनको तब मिला जब उन्होंने इस्कॉन की स्थापना कर ली व्हेन एस्टैब्लिश्ड इस्कॉन. उसके बाद व्हेन पीपल सॉ दैट हाउ ही इज प्रीचिंग इन द वेस्टर्न वर्ल्ड देन ही गॉट दिस डेजिग्नेशन. ठीक है माता जी. यू वांट टुडेस लकी ड्रॉ? हाँ लकी ड्रॉ मैं आपको क्लास के बाद में बताऊंगी बिकॉज आई हैव टू डू द लकी ड्रॉ ना. मुझे निकालना पड़ेगा नेम शीट. सो आई विल टेल यू द टू नेम्स हु वन द लकी ड्रॉ. ओके नेक्स्ट संडे इज अ हॉलीडे. सैटरडे को वी विल सी इफ वी वांट टू हैव अ क्लास. नहीं तो द नेक्स्ट क्लास विल बी ऑन संडे एंड देयर विल बी जन्माष्टमी स्पेशल क्लास. देयर विल बी अ लॉट मोर प्राइजेस टू बी वन ऑन जन्माष्टमी डे. ओके मैम. ओके माताजी. यू व्हाट इज द प्राइस? ओके माताजी. Yes, Nishika, price, abhi to we sending diaries with your personalized diaries with your name. If somebody wins again, we'll send a different prize. Ma'am, today's lucky winner. Achha, what is the, what you maintain, you want to say ki,